दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल ऑल अबाउट योर हेल्थ में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर एक हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ। वो है सूजी टोस्ट। सूजी टोस्ट बहुत ही हेल्दी होगा क्योंकि इसमें हम बहुत सारी वेजिटेबल्स यूज करेंगे। इससे पहले भी मैंने एक ब्रेड की रेसिपी आपको बताई थी, वो थी ब्रेड पिज्जा। उसमें भी बहुत सारी वेजिटेबल्स हम लोगों ने ऐड करी थी। तो आज भी ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनाने वाली हूँ और बहुत जल्दी बनेगी और बच्चों को बहुत ही अच्छी लगेगी। हमारे पास एक ऑप्शन हो जाएगा बच्चों के टिफिन में डालने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं जल्दी से बनाने के लिए। तो ब्रेड के सूजी टोस्ट बनाने के लिए हम लोगों को सबसे पहले ये मैंने 1 कप सूजी लिया है, उसको मैं बाउल में डाल देती हूँ। आधा कप मैंने दही लिया है। ये दही थोड़ा सा हम थिक ले रहे हैं, यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश दही है। अब इसको हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे। इसके बाद में हमने यहाँ बहुत सारी वेजिटेबल्स ली है। ये मैंने कैप्सिकम ली है, कैरेट ली है, टमाटो, ये मैंने अनियन लिया है और हरी मैंने मिर्च ली है। हरी मिर्च अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं। तो ये हम धीरे धीरे करके इसमें ऐड करेंगे। आप इसमें और भी बहुत सारी तरीके की सब्जियां आप ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद है। जैसे मैंने यहाँ ग्रीन कैप्सिकम ली थी, आप येलो ले सकते हैं, रेड ले सकते हैं। यहाँ हरी मिर्च भी डाल दी है मैंने और अब इनको अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे हम। ये जो हम बैटर तैयार करेंगे ये थोड़ा थिक होना चाहिए। पहले हम सभी वेजिटेबल्स को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अब हम इसके अंदर थोड़ा स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले हम सॉल्ट ले रहे हैं एज पर योर टेस्ट। थोड़ा ऑरिगेनो ले रही हूं मैं यहाँ पर। बेसिल लिया है मैंने। ब्लैक पेपर लिया है, काली मिर्च। आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं क्योंकि हम इसमें पहले ही हरी मिर्च ऐड कर दी है। और अब हम यहाँ थोड़ा थोड़ा सा करके पानी ऐड करेंगे। ध्यान रहे इसे ज्यादा लिक्विड नहीं करना है, इसे हमें थिक ही रखना है। ये देखिए, ये मैंने एक तरीके से थिक बैटर तैयार किया है। इसको मैंने 4 से 5 चम्मच मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से ढककर 20 मिनट के लिए रख देंगे। इसे हम 20 मिनट के लिए ढककर रख रहे हैं। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन दबाइए, उसमें कमेंट्स लिखिए, उसको लाइक करिए ताकि मैं इसी तरीके से आपको हेल्दी रेसिपीज पहुंचा सकूं। इसको हम रख देते हैं 20 मिनट के लिए। दोस्तों 20 मिनट हो गए हैं और अभी चेक कर लेते हैं। ये हमारी जो सूजी है वो दही और पानी में बिल्कुल अच्छी तरीके से फूल गई है। अगर आपको ये मिश्रण थोड़ा ज्यादा थिक लगे तो आप इसके अंदर थोड़ा सा और पानी मिला सकते हैं। हमें इस मिश्रण को थोड़ा थिक ही रखना है क्योंकि ज्यादा अगर लिक्विड फॉर्म में हो जाएगा तो वो ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड नहीं होगा। तो अब हम एक एक, ये मैंने ब्रेड ले ली है। यहाँ मैंने व्हीट ब्रेड ली है, आप नॉर्मल ब्रेड भी लेके दे सकते हैं। और इसका थिकनेस आप चेक कर लीजिए, ये इतना थिकनेस रहेगा इसका। अब हम एक एक ब्रेड लेंगे और उस पे हमारा ये जो हमने सूजी का मिश्रण तैयार किया है उसको स्प्रेड कर देंगे। उससे पहले आप ये जो हमने केचप लिया है और पिज्जा सॉस लिया है, पिज्जा सॉस बिल्कुल ऑप्शनल है। आप पहले थोड़ा सा मैंने टमाटो केचप जो लिया है उसे स्प्रेड कर देती हूँ। उसके बाद में ये जो मैंने पिज्जा सॉस लिया है थोड़ा सा वो डाल देती हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास में नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। आप नॉर्मल केचप भी लगा सकते हैं। यहाँ ये लगा दिया है और अब मैं
ये जो हमने तैयार किया है सूजी का मिश्रण, इसे धीरे धीरे से इस पे स्प्रेड करूंगी। बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है और इसी बहाने आप बच्चों को बहुत तरीके की वेजिटेबल्स भी खिला सकते हैं, क्योंकि बच्चे हमेशा वेजिटेबल्स खाने में आनाकानी करते हैं। हम उन्हें ऐसे ट्विस्ट देकर उन्हें अच्छी चीज खिला सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने इसे अच्छे से इस पे स्प्रेड कर दिया है और अब ऐसे ही मैं सारी ब्रेड पे स्प्रेड कर दूंगी। तो देखिए, ये 4 ब्रेड मैंने तैयार कर दी है। इस तरीके से आपने बिल्कुल अच्छी तरीके से आप इसमें स्प्रेड कर दीजिए। तो ये जो हम लोगों ने जो मेजर लिया था 1 कप सूजी और आधा कप दही का, तो इससे हम लोग 11 से 12 ब्रेड तैयार कर सकते हैं। तो अब ये सीखने के लिए तैयार है। अब हम इसको सेकते हैं। यहाँ मैंने तवा रख दिया है सेकने के लिए और ये 1 ब्रेड तैयार है। सबसे पहले मैं थोड़ा सा बिल्कुल मक्खन लगाऊंगी, बिल्कुल थोड़ा सा। गैस को बिल्कुल लो मीडियम आंच पे रखें और जहां हम लोगों ने ये सूजी का मिश्रण लगाया है उस तरफ हम धीरे से गैस पर उसको रख देंगे। बिल्कुल धीरे से ये 2 ब्रेड रख दी है, बिल्कुल लो मीडियम है मेरा। अब मैं जो इसका बैक साइड है इसको मैं अच्छे से मक्खन लगा रही हूँ इसके ऊपर। बिल्कुल आप लो मीडियम आंच पर अगर आप इसको सेकते हैं तो बहुत ही अच्छा कुरकुरी हो जाएगी, ये बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। इसको 1 मिनट तक हम ऐसे रखेंगे और उसके बाद में हम इसको पलट लेंगे। लगभग 1 मिनट हो गया है। अब हम इसको धीरे से पलट लेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है, लाइट ब्राउन हो गया है ये। इसको बनाने के लिए थोड़ा पेशेंस की जरूरत है। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखिए। अगर आप तेज आंच पे इसको बनाते हैं तो ये अंदर जल जाएगा और अंदर से सूजी कच्ची रह जाएगी। अब इसको दूसरी तरफ से भी अच्छा सा कुरकुरा होने तक सेक लेते हैं। अब देखिए, इसको भी हम पलट के देख लेते हैं। बहुत अच्छे से सिक चुका है ये। तो ये 2 ब्रेड हमारा तैयार है। अब नेक्स्ट 2 ब्रेड भी हम इसी तरीके से अच्छे से मक्खन लगा के सेक लेंगे। ये 2 ब्रेड भी हम इसी तरीके से बिल्कुल लो फ्लेम पे सेक लेते हैं। बैक साइड हम बटर लगा रहे हैं। बच्चों को बटर बहुत अच्छा लगता है। ये हमारे सभी टोस्ट तैयार हो गए हैं। मैंने इन्हें ट्रायंगल शेप में कट कर दिया है और अब हम इसका प्लेटिंग कर देते हैं। प्लेटिंग के लिए मैंने 2 तरीके के सॉस लिए हैं। पिज्जा सॉस ले लिया है और नॉर्मल केचप ले लिया है, जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। अगर आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ में भी आप इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो मैं हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि खाना जितना अच्छी तरीके से मन से बनाया जाए उसी तरीके से प्लेटिंग भी बहुत सुंदर तरीके से की जानी चाहिए। तो यहाँ हम इसकी प्लेटिंग कर रहे हैं। देखिए, ये तैयार है हमारा सूजी का टोस्ट। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खिलाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इसी तरीके से हेल्दी रेसिपीज मैं आप तक पहुंचा सकूं।